अगर आपका बच्चा बार बार बीमार होता है तो गलती सिर्फ इम्यूनिटी की नहीं, आदतों की भी हो सकती है। मैक्सिमम पेरेंट्स क्या करते हैं, ज्यादा सफाई, हर चीज में टोका टाकी, बाहर खेलना तो ऑलमोस्ट बंद, जिसका नतीजा वीक इम्यूनिटी। बच्चों की इम्यूनिटी कोई दवाई से नहीं बल्कि बाहर के एक्सपोजर से स्ट्रांग होती है। थोड़ी मिट्टी, थोड़ा बाहर का खाना, ये सब उनकी बॉडी को लड़ना सिखाती है। अगर इम्यूनिटी स्ट्रांग करनी है तो घर का फ्रेश खाना खाए, फ्रूट्स और प्रोटीन पर ध्यान ज्यादा दे, मेक श्योर कि बच्चा प्रॉपर स्लीप ले और बाहर खेलने जरूर जाए। स्ट्रांग बच्चा वो नहीं जो बीमार नहीं पड़ता, स्ट्रांग वो है जो जल्दी रिकवर कर जाता है। अपने बच्चे को स्ट्रांग बनाएं, सेफ नहीं।